अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। कुकिंग विद खुरम के साथ मैं हूं खुरम शहजाद। आज हम बना रहे हैं नए अंदाज के साथ चिकन कढ़ाई। चिकन कढ़ाई बनाने के लिए 3 पाव गोश्त ले लिया चिकन का, 6 अदद टमाटर दरमियान से काट के रख लिए, 2 कप घी, 4 अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्च, पिसा हुआ खुश्क धनिया 1 खाने का चम्मच, गरम मसाला 1 खाने का चम्मच, काली मिर्च 1 खाने का चम्मच, नमक 1 खाने की चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच। सबसे पहले हम इसमें घी डाल लेंगे। कढ़ाई में घी शामिल करने के बाद चिकन शामिल करेंगे। चिकन हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें शामिल करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, अभी हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, और इसको 5 मिनट ढक के पकाएंगे ताकि टमाटर गल जाए। 5 मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। टमाटर गले नहीं हैं, इसलिए हम दोबारा इसको ढक के पकाएंगे 5 मिनट। टमाटर हमारे गल चुके हैं जनाब। अब हम इसमें शामिल करेंगे नमक, काली मिर्च, पिसा हुआ धनिया, गरम मसाला। अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको। गरम मसाला थोड़ा सा और डालेंगे इसमें। मसालों को अच्छी तरह भून देंगे चिकन में। चिकन हमारा अच्छी तरह बन गया जी। हरी मिर्च शामिल करेंगे इसमें। हरी मिर्च शामिल करने के बाद 10 मिनट हल्की आंच पे पकाएंगे।
चिकन हमारा अच्छी तरह पक गया। इसमें शामिल करेंगे धनिया, अदरक, गरम मसाला। चिकन हमारा रेडी हो गया। डिश आउट करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसी के साथ खुर्रमशदात को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।